वेलकम टू द चैनल अगेन गाइस। स्वागत है एक और नई वीडियो में, एक और नई पेशकश में। मेरा नाम है वीवू और आप मुझे देख रहे हो इंडिया रेस पर। और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स एंड फिगर्स जानेंगे। ये जानेंगे कि XUV 700 आपको क्या क्या चीजें ऑफर कर रही है ओवर सफारी। देखो दोनों ही जो है ना वो अपने अपने सेगमेंट की बेस्ट ऑफरिंग है। XUV 700 को लेके कब से एक्सपेक्टेशन लगी हुई थी। कभी कोई उसकी इमेज जो है वो लीक हो जाती थी, कभी कोई वीडियो लीक हो जाती थी, कभी कोई जो है ना वो ट्वीक कर देता था कोई ऐसी इमेज जो फोटोशॉप थी। तो लोगों को लेके बहुत सारी एक्सपेक्टेशन थी इस गाड़ी को, और कितनी उभरी है ये टाटा के कंपटीशन के साथ में, वो आज जानेंगे। देखो टाटा और महिंद्रा ये दोनों ही जो है ना वो होम ग्रोन मैन्युफैक्चरर है। हमारा हमेशा से सपोर्ट रहता है कि हम लोग कोई ऐसा प्रोडक्ट खरीदे जो होम ग्रोन है, होम डेवलप्ड है, जिसके ऊपर रिसर्च R&D होम डेवलप्ड रही हो, और जिसके अंदर यूज्ड जो इंजीनियर्स हैं उनकी ताकत लगी हो, उनकी इमोशन लगी हो, उनकी हार्डवर्क लगी हो, उनकी डेडिकेशन लगी हो, उनका बिहेवियर, सब चीज उसके अंदर जो है ना वो लगी हो। तो आज टाटा वर्सेस महिंद्रा की दो वन ऑफ द बेस्ट ऑफरिंग के बारे में जरा बात कर लेते हैं। जब गाइस टाटा और महिंद्रा की बात होती है ना तो फैन बेस्ड फॉलोइंग की बात होती है। दे हैव द डाई हार्ड फॉलोइंग्स, और दोनों ही मैन्युफैक्चरर्स को लेके पेट्रियोटिक फीलिंग जो है वो यहाँ पर सभी की जुड़ी हुई है। एंड द रीजन इज इट इज अ होम ग्रोन मैन्युफैक्चरर। इसके साथ साथ लव फॉर SUVs अगर किसी को चाहिए तो वो टाटा एंड महिंद्रा को हमेशा कंसिडर करता है। मेकिंग सेफर कार्स फॉर इंडिया हमेशा इन दोनों ही कंपनी का जो है ना वो मेजर मुद्दा रहा है। हमेशा से उन्होंने सोचा है कि कोई ऐसी गाड़ी बनाई जाए जो सेफ रहे, चलने में सेफ रहे, आपके परिवार को संभाल सके किसी ऐसी एक्सीडेंट के दौरान जब आपके पास में जो है ना वो ओनली वे टू सेव योर सेल्फ वाज सेफ्टी फीचर्स, या द वे इट हैज बीन क्रिएटेड, इंजीनियर किस तरीके से किए, उसके आर्किटेक्ट पे कितना काम हुआ है, बिल्ड क्वालिटी पे कितना काम हुआ है। ना केवल इन चीजों को लेके, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेके भी शुरुआत जो है वो इंडिया में यहाँ कहीं ना कहीं महिंद्रा ने ही की थी। आप जानती हो E2O लेके आई, फिर वेरिटो लेके आई, फिर टाटा ने जो है वो अपना सिक्का यहाँ पर उछाला, जिसमें से टाटा टिगोर EV जो है वो लॉन्च हुई थी 3 साल पहले। फिर यहाँ पे नेक्सॉन EV आई, बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट्स थे। एनीवे लेट्स जस्ट स्टार्ट दिस वीडियो, और क्या क्या चीजें आप जो है वो आज हमसे एक्सपेक्ट कर सकते हो इस वीडियो में वो जरा बात कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले हम चीज एक और बता दें कि हम बिहाइंड द कैमरा कैसे रहते हैं, वो जरा आपको मेरे पर्सनल चैनल पे जाकर पता करना पड़ेगा। यहाँ पर आप ऑटोमोबाइल की दुनिया से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं, ज्यादातर जो मेरे टच में हैं, उनकी आप रेगुलर लाइफ जान सकते हो। मैं मिलता हूं तो कैसे बात करते हैं हम लोग, किस लिहाज से मिलते हैं, कैसे जो है वो एक्सप्रेस करते हैं एक दूसरे को लेके ग्रेटिट्यूड। तो ये सारी चीजें आपको मेरे पर्सनल चैनल पे जाकर देखना पड़ेगा, जिसका आई कार्ड में मैं यहाँ पर लिंक डाल रहा हूं। सब्सक्राइब कीजिए और कंटेंट को एंजॉय कीजिए। चलिए अब लेट्स जस्ट कम टू द टॉपिक अगेन। और मैं बात कर रहा था यहाँ पे कि किन किन मुद्दों पे हम लोग जो है वो इन दो गाड़ियों को फाइट करने वाले हैं। सबसे पहले इंजन परफॉर्मेंस और इंजन ऑप्शंस, साथ ही साथ ट्रांसमिशन ऑप्शन। उसके बाद डिजाइन एंड डायमेंशंस की गाइस यहाँ पर बात करने वाले, देखेंगे कि भैया ये दोनों ही गाड़ियां कैसे डिजाइन कैसे डायमेंशंस के साथ में आती है। उसके बाद बात करेंगे फीचर्स की, इंटीरियर्स के बारे में हम बात करेंगे, सेफ्टी, प्राइस, एंड एट द एंड वी विल बी कंक्लूडिंग दिस वीडियो। तो स्टार्ट कर देते हैं सबसे पहले इंजन ऑप्शन से गाइस। देखो गाइस, दोनों ही गाड़ियों में जो इंजन ऑप्शंस ऑफर किए गए हैं वो काफी अच्छी पावर फिगर्स डेवलप कर रहे हैं। सबसे पहले अगर मैं XUV 700 की बात करूं तो आपके पास में इंजन ऑप्शंस काफी सारे हैं। क्यों? क्योंकि वो पेट्रोल में भी आ रही है, वो डीजल में भी आ रही है। एंड डीजल को इस हिसाब से ट्यून किया गया है कि उसके लोअर ट्रिम्स में जो है वो पावर फिगर्स कम डेवलप करे, और जो अपर ट्रिम है उसके अंदर पावर फिगर्स बेहतर डेवलप करे। पेट्रोल की जरा बात कर लेते हैं। पेट्रोल में आने वाला 2.0 लीटर का M स्टैलियन इंजन बहुत बेहतरीन पावर फिगर्स डेवलप करता है। 200 PS की पावर एंड 380 न्यूटन मीटर का ये टॉर्क देता है। 6 स्पीड मैनुअल एंड 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में आता है। तो 2 ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं, एक पेट्रोल में एक डीजल में। ठीक है जी। अब डीजल इंजन ऑप्शन की जरा बात कर लेते हैं। और ये जो डीजल इंजन ऑप्शन है 2.2 लीटर का M हॉक डीजल इंजन है, और पावर फिगर्स के मामले में 155 PS प्रोड्यूस करता है। छोटे वाले वेरिएंट में MX वाला जो ट्रिम है, और 185 PS की पावर जो है वो अपने टॉप ऑफ द लाइन ट्रिम्स में AX या EX से ऊपर वाले वेरिएंट्स में जो है वो यहाँ पर ऑफर करता हुआ नजर आएगा। 2 पावर फिगर्स आपको देता है। अब गाइस इसी को अगर मैं कंपेयर करूं सफारी के साथ में, तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि सफारी में आने वाला जो 2.0 लीटर का इंजन है, वो जो इंजन है वो एक्चुअली कायरोटेक टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। कायरोटेक एक्चुअली उसको बुलाता है टाटा
ऐसा कोई टेक्नोलॉजी नहीं है। कायोटेक इज द नेम, स्पेसिफिक नेम जो दिया हुआ है टाटा ने। यहाँ पर वो 170 PS की पावर प्रोड्यूस करता है एंड 350 न्यूटन मीटर का टॉर्क, यानी कि टॉर्क के मामले में तो 155 वाला लो या अपर वाला लो XUV 700 का जवाब नहीं है। अगेन अगर मैं बात करूं तो एक 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन एंड एक 6 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन यहां पर ऑफर करती है टाटा सफारी के अंदर। बट ट्रांसमिशन ऑप्शन 2 ही हैं क्योंकि ये पेट्रोल में ऑफर नहीं की जाती। तो वो लोग जो एक्चुअली पेट्रोल के ऊपर ज्यादा डिपेंडेंट है, जो डीजलाइजेशन से थोड़ा 1 आर्म डिस्टेंस मेंटेन करते हैं, और वो लोग भी जिनको अपनी लाइफ गाड़ी की एक्चुअली ज्यादा चाहिए, वो पेट्रोल की तरफ शिफ्ट जरूर होते हैं। और पेट्रोल में एक बेहतरीन इंजन जो है वो यहाँ पर महिंद्रा ऑफर कर रही है। हैंड्स डाउन टू द पावर, हैंड्स डाउन टू द इंजन ऑप्शन, हैंड्स डाउन टू द ट्रांसमिशन ऑप्शन ऑफर टू महिंद्रा XUV 700 हेयर। तो यहाँ पर काफ़ी हद तक कट डाउन कर देती है XUV 700 सफारी को, एटलीस्ट इन ट्रांसमिशन एंड इंजन ऑप्शंस। एक मजे की बात और है, एक अच्छी SUV होने के लिए, या मुझे लगता है कि SUV की डेफिनेशन तब तक कंप्लीट नहीं होती जब तक उसके अंदर 4x4 वेरिएंट ना हो। स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल है भाई, उसके अंदर 4x4 नहीं है, तो हाउ कैन बी एक्चुअली कॉल्ड SUV? ये अपना अपना डेफिनेशन है मेरे ख्याल से। मुझे लगता है कि SUV की डेफिनेशन यही होती है। अब आप ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जान रहे हो कि इंडिया में जो है ना वो कंसेप्ट अलग अलग आते चले गए हैं। कभी हैचबैक को मिनी माइक्रो XUV, मिनी SUV का नाम जो है वो दे दिया गया है। कॉम्पैक्ट SUV एक अलग ही श्रेणी बना दी है। कॉम्पैक्ट और माइक्रो SUV के बीच में एक श्रेणी निकाल दी है CUV, जिसको फोर्ड बुलाती है। ऐसी फिर एक सब कॉम्पैक्ट कैटेगरी आ गई है। तो कहीं ना कहीं डेफिनेशंस जो है ना ओवर द पीरियड ऑफ टाइम यहाँ पर चेंज होती हुई नजर आई है मुझे, ना केवल SUV की, एक सेडान की भी एंड एक हैचबैक की भी, हॉट हैचेस की भी। तो अलग अलग डेफिनेशंस में देखता हूँ कि इंडिया का जो कल्चर है वो ओवर द टेस्ट ऑफ कस्टमर जो है वो चेंज होता है। अगर कस्टमर को ये चीज़ पसंद आ रही है, एक कैटेगराइज करो उसको और जो है वो मार्केट में लॉन्च करो। सेम इज हैपनिंग विद SUV। तो SUVs आर नॉट कॉल्ड SUVs अंटिल दे आर हैविंग अ 4x4 फीचर। यहाँ पर XUV 700 जो है वो काफ़ी हद तक बाजी लेके चले जाती है, क्योंकि XUV 700 में 4x4 ऑल व्हील ड्राइव का जो है वो ऑप्शन आता है। बहुत सारे पावर टेरियन ऑप्शन भी आते हैं। नो डाउट सफारी के अंदर भले ही 4x4 ना हो, बट उसके अंदर बहुत सारे ऐसे ऑफ रोड टीरेन्स जो है वो मोड आपको यहाँ पर ऑफर होते हुए नजर आएंगे। ना केवल टीरेन मोड्स, बट उसके अंदर आपको ड्राइव मोड्स भी नजर आने वाले हैं। स्पोर्ट्स, ड्राइव, ये नॉर्मल मोड, ये सारे मोड जो होते हैं ऑल टुगेदर उसके अंदर 7-8 ऐसे मोड्स हैं ऑलरेडी। और यहाँ पर XUV 700 में ये सारे मोड जो है वो अभी डिस्क्लोज होना बाकी हैं। मैकेनिक्स के बारे में हम लोग जरा बात कर रहे थे, और बात कर लेते हैं सस्पेंशन यूनिट। XUV 700 में आने वाला जो सस्पेंशन यूनिट है, इट इज कॉल्ड इंडिपेंडेंट फ्रंट सस्पेंशन विद डैम्पर एंड इंडिपेंडेंट रियर सस्पेंशन विद डैम्पर। ये दो जो सस्पेंशन है वो फ्रंट एंड रियर में सेम है, जुड़वा है, और आप इनको क्लोज टू मैकफर्सन स्ट्रट्स कह सकते हो। लेकिन सफारी में यूज होने वाला जो सस्पेंशन यूनिट है वो फ्रंट में तो आपको इंडिपेंडेंट विशबोन सस्पेंशन नजर आएगा, जो बेहतरीन है उस चीज के लिए जिस चीज के लिए SUV फेमस है, यानी कि अलग अलग टीरेन्स, ऑफ रोड, खड्डेदार सड़कें, इन सब पे चलने के लिए बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है डबल विशबोन सस्पेंशन। और महंगा भी आता है। जो XUV 700 में लगा हुआ सस्पेंशन है वो सस्ता है, क्योंकि वो मैकफर्सन स्ट्रट जैसा होता है। नो डाउट मैकफर्सन स्ट्रट थोड़े कॉम्पैक्ट होते हैं और उनका जो हॉरिजॉन्टल ट्रेवल है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, वो कम लेते हैं, वर्टिकल डिस्टेंसेस ज़्यादा लेते हैं। इस वजह से जब वर्टिकली सस्पेंशन को ट्रेवल करना हो तो वहाँ पर थोड़ा सा मात खाते हैं कंपैरेटिव डबल विशबोन सस्पेंशन के। इसलिए सफारी में यूज़ होने वाला जो इंडिपेंडेंट सस्पेंशन है फ्रंट में, वो ज़्यादा बेहतर साबित होता है कंपैरेटिव XUV 700 के लिए। लेकिन जब रियर की बात आती है, क्योंकि XUV 700 में रियर में पावर ज़्यादा जो है वो डेवलप की जाएगी, इसलिए रियर में आने की वजह से उसके अंदर इंडिपेंडेंट सस्पेंशन दिया गया है। रियर सस्पेंशन में हालांकि वहाँ पर सेमी इंडिपेंडेंट आता है सस्पेंशन। तो मुझे लगता है कि XUV 700 ज़रूर यहाँ पर बेहतर परफॉर्म करती हुई नजर आएगी। गाइज, ये सारी चीज़ें हो गई हैं मैकेनिकल चीज़ें। अब जरा बात कर लेते हैं डिज़ाइन लैंग्वेज के बारे में। दोनों ही गाड़ियों के अंदर आने वाली डिज़ाइन लैंग्वेज काफ़ी अच्छी हैं। सिमिलर तो नहीं है, लेकिन बहुत अच्छी लगती हैं। दोनों ही सटल लगती हैं, एक एग्रेसिव एग्रेशन लुक के साथ में आती है। हालांकि जो हेडलाइट यूनिट का वर्क है वो आपको सफारी में इतना ज़्यादा देखने को नजर नहीं आएगा जितना XUV 700 में नजर आएगा। इनफैक्ट उसके अंदर यूज होने वाली हेडलाइट टेक्नोलॉजी ज़्यादा टेकी है, ज़्यादा एडवांस है कंपैरेटिव टू सफारी। ऑलरेडी दोनों ही गाड़ियों में जो है वो अच्छी हेडलाइट यूनिट यूज़ की गई है। सफारी ऑन द अदर हैंड अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे
HID का इस्तेमाल करती है, जबकि XUV 700 लिमिटेड रह जाती है LEDs तक। बट अगेन वहां पर बूस्टर हेडलैम्प्स आती हैं और ऑटोमेशन का काफी बेहतरीन इस्तेमाल किया गया। जब भी आपके सामने जो है वो रात में गुजरती हुई कोई गाड़ी निकल रही है तो वो ऑटोमेटिकली अपनी हेडलाइट्स जो है वो नीचे कर लेगी। दैट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इनफैक्ट कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें भी, जैसे कि रोड सिग्नल्स को देखकर वहाँ पर कुछ स्पीड लिमिट लिखी हुई है तो उनको जज करके उतनी ही स्पीड जो है वो आपकी गाड़ी की रिड्यूस कर देगी। तो कुछ अच्छे जो है वो यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ किया गया है। एनीवे, लेट्स जस्ट कम टू द डिज़ाइन अगेन। और दोनों गाड़ियों की डिज़ाइन लैंग्वेज अलग है। ग्रिल जो है वो बहुत अच्छी दी गई है XUV 700 में। नया लोगो आ गया है। इनफैक्ट जो उसका बम्पर है वो भी काफ़ी बेहतरीन है। नो डाउट सफारी हैज़ वन ऑफ द बेस्ट लुक्स इन इट सेगमेंट और अच्छी रोड प्रेजेंस आपको देती है। स्प्लिटेबल हेडलाइट यूनिट आती है यहाँ पर और रियर में भी काफ़ी बेहतरीन लुक आपको 3D लुक जो है वो यहाँ पर देती हुई नजर आती है। यहाँ पर भी LEDs का यूज़ किया गया रियर में, बोथ XUV 700 एंड साइड प्रोफाइल से। अगर मैं डायमेंशंस की बात करूं, चलो डायमेंशंस की एक्चुअली बात कर लेते हैं। XUV 700 की जो डायमेंशंस हैं वो 4695 बाय 1890 बाय 1755 है। हालांकि सफारी की भी बहुत अच्छी डायमेंशंस है। 4661 मिलीमीटर बाय 1894 मिलीमीटर बाय 1786 मिलीमीटर है। सफारी यहाँ पर जो है वो हाइट और विड्थ में ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करती है। इसकी जो विड्थ है वो तकरीबन 4 मिलीमीटर ज़्यादा है XUV 700 से और हाइट 31 मिलीमीटर ज़्यादा है XUV 700 से। लेकिन व्हेन इट कम्स टू लेंथ तो ये 34 मिलीमीटर कम है XUV 700 में। दोनों के व्हील बेस में जो है वो ज़्यादा अंतर तो नहीं है, लेकिन XUV 700 को एडवांटेज मिलता है 9 मिलीमीटर का ज़्यादा बेहतर व्हील बेस होने का। 2750 मिलीमीटर का व्हील बेस आपको XUV 700 एंड 2741 मिलीमीटर का व्हील बेस आपको सफारी में ऑफर होएगा। दोनों ही गाड़ियों की जो वो ग्राउंड क्लियरेंस है वो मेंशन एक्चुअली नहीं है। XUV 700 की ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पर मेंशन नहीं है, अभी तक रिवील नहीं हुई है, तो उसको ज़रा बाद में देखेंगे। बट हाँ, फिलहाल पे तो जो सफारी में ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफ़ी बेहतरीन है। गाइस, अब ज़रा फीचर्स की यहाँ पर बात कर लेते हैं। दोनों ही गाड़ियों में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो कॉमन हैं और कुछ एडवांटेजेस जो है वो कहीं कहीं सफारी भी लेती हुई नज़र आती है फीचर्स के मामले में। बट जब एक तरफा राज करने की बात आती है फीचर्स में, तो हैंड्स डाउन टू द फीचर्स ऑफर्ड इन XUV 700। ये जो फीचर्स हैं अमेजिंग फीचर्स, तो मैं कुछ काउंटडाउन फीचर्स ऐसे करवा देता हूं जो सफारी में प्रेजेंट ही नहीं है और मुझे उम्मीद भी कम है कि वो हाल फिलहाल में 1-2 साल में आने निश्चित भी होंगे। ज़रूर मैं उनके बारे में डिस्कस कर लेता हूँ। देखो, यहाँ पे 10.25 इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो अल्टीमेट है, काफी बेहतरीन है। एड्रीनॉक्स के साथ में इसको ऑफर किया गया है। एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम ADAS जो आप ग्लॉस्टर जैसी गाड़ियों में देखो थे, लेवल 1 जो है वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस हो गया है और अमेजिंग है ये। मतलब बहुत टॉप नॉच फीचर्स आपको ऑफर कर रहा है जो ग्लॉस्टर में भी प्रेजेंट नहीं है। कुछ ऐसे फीचर्स इसके अंदर भी आते हैं। ड्राइवर ड्राउजीनेस अलर्ट इज वन सच फीचर जो आप जब भी आप गाड़ी चला रहे होंगे, आपकी आंख लग गई तो आपके स्टीयरिंग को वाइब्रेट करेगा या कुछ इस तरीके से अलर्ट करेगा कि आपको पता चल जाए कि हाँ आप नींद में हैं। तो गाड़ी या तो साइड में लगा लो, मुंह हाथ धुलो और दोबारा चलो, या अलर्ट रहो आप कम से कम। डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल आप इस सेगमेंट की गाड़ियों में देखते ही नहीं हो। 25-26 लाख से ऊपर जो भी सेगमेंट की गाड़ियां जो स्टार्ट होती है तब ये डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल आपको ऑफर होता है। 6 वे पावर एडजस्टेबल सीट्स तो मिलती है, लेकिन मेमोरी फंक्शन आपको नहीं मिलता। यहाँ मेमोरी फंक्शन है। 7 साइड एयर बैग्स, Amazon Alexa बिल्ट इन की फीचर जो होंडा सिटी में आती थी, बट ये बिल्ट इन है, एक्स्ट्रा पार्ट नहीं दिया गया, एक्स्ट्रा ऑब्जेक्ट बनाकर नहीं रखा गया, तो ये भी इंपॉर्टेंट फीचर है। वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो एंड एप्पल कारप्ले, एड्रीनॉक्स कनेक्ट नेक्स्ट फीचर जो 60+ फीचर्स के साथ में आ रही है। 12 स्पीकर्स का सेट अमेजिंग परफॉर्मेंस देने वाले जो कि सोनी से इंस्पायर्ड है। स्मार्ट डोर हैंडल्स इसके अंदर दिए गए हैं जिनको आप पॉपअप हैंडल्स भी कहते हैं, जो सेगमेंट में आते ही नहीं किसी भी गाड़ी में। कुछ म्यूचुअल फीचर्स भी हैं जैसे कि ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, रेन सेंसिंग वाइपर्स और ऑटो हेडलाइट्स, फॉलो मी लैम्प्स, पैसिव कीलेस एंट्री, लेदर 8 सीट्स, 18 इंचेस के डायमंड कट अलॉय व्हील्स, कॉर्नरिंग लैंप, LEDs का इस्तेमाल फ्रंट एंड रियर के हेडलाइट एंड टेल लाइट यूनिट्स में, और MID जो है वो कलरफुल आती है दोनों में ही। 6 एयरबैग्स दोनों ही गाड़ियों में आते हैं। एक एडवांटेज ज़रूर मिल जाता है XUV 700 को, एक एयरबैग ज्यादा होने का। एनीवे, लेट्स जस्ट कम टू द सेफ्टी एस्पेक्ट नाउ। XUV 700 में ऑफर होने वाले जितने भी सेफ्टी फीचर्स है अमेजिंग है। ADAS इज वन सच फीचर जिसके अंदर बहुत सारे सेफ्टी एस्पेक्ट्स ऐसे हैं जो आपको लिटरली काफी सेफ रखने वाले हैं। 7 वे एयरबैग्स इज वन सच फीचर। उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम। फिर यहाँ पर आता है XUV 700
में कुछ ऐसी फीचर्स भी हैं जो आपके सडन ऑब्स्टेकल बाय चांस कोई भी अचानक से आ जाते हैं तो उनको इंटीमेट करता है आपको, सो दैट यू कैन टेक एक्शन। और साथ ही साथ अगर मैं एडास की बात करूं तो एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर भी एक्टिव रहता है, उससे या उससे नीचे ही एक्टिवेटेड रहेगा। ऑटो हेडलैम्प्स आपको यहाँ पे आती हैं, जैसे आपकी गाड़ी जो मैंने आपको बताया था कोई क्रॉस कर रही होगी तो कंप्लीटली अपनी लो बीम पर आ जाएगी। अगर आपकी गाड़ी ज़्यादा स्पीड पर चल रही है और कंपैरेटिव टू द स्पीड ऑफर्ड ऑन दैट पर्टिकुलर वे, जिस रास्ते पे आप चल रहे हो ज़्यादा स्पीड उस पर नहीं चला सकते, तो कोई भी मार्क देखते ही जो है वो आपकी गाड़ी स्लो डाउन कर लेगी अपने आप को। तो ये एडास के कुछ फीचर्स है मुझे लिटरली अच्छे लगे इस गाड़ी के अंदर। साथ ही ड्राइवर ड्राउजीनेस, ESP वगैरह मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। सफारी के अंदर भी बहुत अच्छे सेफ्टी फीचर्स आते हैं, जिनमें से 6 एयरबैग्स इज वन सच फीचर एंड एडवांस्ड ESP इसके अंदर आता है। क्या है एडवांस ESP, उसके बारे में जरा बात करते हैं। एक्चुअली एडवांस ESP में 14 ऐसे फीचर्स आते हैं जो लिटरली आपको सेफ बना दें। जब आप किसी ऐसे डिफिकल्ट टीरेन पे जा रहे हो जहाँ पे गाड़ी को फिसलने के ज़्यादा चांसेस हैं, या कर्व्स ले रहे हो, आप थोड़ा ड्राइव कर रहे हो तो कटिंग कर रहे हो, एजिंग कर रहे हो, उनमें से बता देता हूँ। एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम, कॉर्डिनेटिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम, ट्रैक्शन कंट्रोल, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल, हिल होल्ड हिल डिसेंट कंट्रोल, इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन। ये तो कुछ नॉर्मल हो गए जो मुझे लगता है कि XUV 700 में भी ऑफर होंगे। इसके अलावा ऑफ रोड ABS, रोल ओवर मिटिगेशन, ब्रेक डिस्क वाइपिंग, इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक प्रीफिल, हाइड्रोलिक ब्रेक असिस्ट, हाइड्रोलिक फेडिंग कंपेंसेशन एंड डायनामिक व्हील टॉर्क बाय ब्रेक, ये सारे चीजें जो है वो अब यहाँ पर सफारी में ऑफर होते हुए नजर आते हैं, जो मुझे लगता है कहीं ना कहीं मिसिंग रहेंगे XUV 700 में। गाइस यहाँ पे प्राइसिंग की जरा बात कर लेते हैं। सफारी की प्राइसिंग जो है वो 14.99 लाख रुपीज एक्स शोरूम से स्टार्ट होती है एंड जाती है वे अप टू 22 लाख एक्स शोरूम। हालांकि ये 5 सीटर अगर हैरियर की हम बात करें तो वो 60,000 रुपए सस्ती साबित होती हुई नजर आती है इससे। ऑन द अदर एंड अगर मैं यहाँ पर बात करूँ XUV 700 की, जो कि एक 5 सीट ऑप्शन में आएगी, उसको अगर मैं हैरियर की प्राइसिंग से कंपेयर करूँ तकरीबन ये 2.5 लाख रुपए सस्ती है अपने पेट्रोल इंजन में एंड 2 लाख रुपए सस्ती है अपने डीजल इंजन में हैरियर से। अब क्योंकि पेट्रोल एंड 5 सीटिंग की ही प्राइसेस जो है वो टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट में आई है, तो हम प्राइसिंग के ऊपर ज्यादा कमेंट नहीं कर सकते। AX3 वेरिएंट 13.99 लाख रुपीस पेट्रोल में, AX5 वेरिएंट 14.99 लाख रुपीस पेट्रोल में दिया गया है। हालांकि AX3 डीजल, AX5 डीजल एंड AX7 पेट्रोल एंड डीजल दोनों की ही कीमतें यहाँ पर अभी तक नहीं बताई गई हैं। साथ ही 7 सीटर ऑप्शंस की भी फिगर्स आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगी। अब गाइज ऐसी प्राइसिंग को सुनकर कौन क्या कहेगा कि ये सब कॉम्पैक्ट SUV से जो है वो कम्पीट करेगी, कॉम्पैक्ट SUV से कम्पीट करेगी या अपर SUV से कॉम्पैक्ट करेगी, जिनमें हारियर, सफारी, जीप कंपास, इनोवा क्रिस्टा वगैरह हैं। मुझे ये प्राइसिंग इतनी सूटेबल लगी है कि लिटरली कॉम्पैक्ट SUV खरीदने वाला इंसान भी इसका बेस वेरिएंट खरीदने की कोशिश करेगा। वो लोग जो 12 से 13 लाख रुपए स्पेंड करना चाहते हैं वो 1-1.25 लाख रुपए, 1.5 लाख रुपए और स्पेंड करके इसका बेस वेरिएंट पेट्रोल में खरीद सकते हैं। वो लोग जो कॉम्पैक्ट SUV खरीदना चाह रहे थे, क्रेटा, सेल्टोस वगैरह, वो तो निश्चित तौर पर जो है वो अब XUV 700 पे शिफ्ट होते हुए नजर आएंगे, भले ही वो 5 सीटर ऑप्शन क्यों ना ले लें। और वो लोग जो एक्चुअली हैरियर, सफारी और क्रेटा और इनोवा क्रिस्टा जैसी गाड़ियां देख रहे थे, प्लान कर रहे थे, उनको भी जो है वो अब XUV 700 की तरफ एक बार अपने डिसीजन देने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एक बार थॉट जरूर वो उस तरफ जो है वो देखने वाले हैं। सो गाइज ये तो था एक डिटेल्ड कंपैरिजन। आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताने वाले हो कि XUV 700 और सफारी में आपकी फेवरेट कार कौन सी है। दोनों ही जो है वो नेक टू नेक कंपटीशन जरूर एक दूसरे के खड़े हो गए हैं। बिल्कुल मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, सुरक्षित चलिए, आप सीट बेल्ट लगाओ, हेलमेट लगाओ। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ में। अंटिल फॉर द नेक्स्ट टाइम, बाय बाय, टेक केयर एंड कीप लविंग योर कार, ड्राइव सेफ गाइज।